जी की हेक्टर है ना, मस्त है ना गाड़ी। हाँ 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 मस्त है ये, लुकिंग अच्छी है इसकी ना, एकदम डाउन लुकिंग है। काफी ट्रैफिक होता है मार्केट साइड। अपनी भी अच्छी है सियाज, पिकअप अच्छा है इसका, है ना? हैं? ये है बाबा ठाकुरदास कलाकंद से नाम से फेमस है ये ओनली। दूध वाले ताजा दूध और यहाँ पे शोरूम है, शोरूम है इधर तो। ताजा सरस का दूध है, धीरे धीरे चलता है यार। अलवर में हॉस्पिटल की तो कोई कमी नहीं है ना? हॉस्पिटल खूब है। हाँ। अंबेडकर से भगत सिंह के बीच में इतने सारे हॉस्पिटल है, वहाँ पे फ्री में भी इलाज होता है वहाँ पे लोगों का। जो भामाशाह कार्ड होता है ना, जन आधार से फ्री में होता है वहाँ पे। अच्छा, मतलब फीस लगती है तो थोड़ी लगती है उसमें। हड़ताल चल रही है ना हॉस्पिटल्स में तो। हाँ हड़ताल खुल गई ना। कब खुली है? खुल गई थी 3-4 दिन पहले खुली थी। पता नहीं, मुझे देख नहीं रहे। हाँ ये अम्बेडकर सर्किल आ गया, बहुत पुराना सर्किल है अम्बेडकर। वैसे और हमें राइट टर्न करना है। राइट टर्न करना है अपन को। बड़े ध्यान से निकालना काफी पड़ता है। प्रोसेस कर लिया लोगों ने वैसे। वहाँ पे गए थे ना अपन, देखो बाला किला वही है। आगे और क्या, वही तो। लेकिन उधर आगे से गए थे ना। वहाँ तो टाइम लगता है ना, अंदर है करनी माता का बीच में है। अपन सोचते हैं ऊपर करनी माता का ही है, करनी माता का तो घाटी के अंदर है ना, नीचे जाके। करनी माता का मंदिर भी अच्छा है वहाँ पे, है ना? फेमस है वहाँ पे करनी माता का, अलवर के नाम में करनी माता फेमस है। दूर दूर से लोग बाग आते हैं वहाँ पे। करनी माता और भरतरी बाबा दो फेमस है यहाँ के। ओनली यहाँ पे राजस्थान में, अलवर में यहीं पे ही छुट्टी होती है गवर्नमेंट की, और कहीं पे नहीं होती, है ना? इस चीज़ की मतलब भरतरी बाबा की मेले की होती है ना, ओनली यहीं पे होती है, और कहीं पे नहीं होती। स्पेशल अलवर वालों के लिए छुट्टी होती है। ये पांडुपोल की भी यहीं पे होती है। हाँ पांडुपोल की भी होती है। अपने मोदी जी भी तो बोलते हैं जय भरतरी बाबा की। मोदी जी आए थे ना यहाँ पे, जब जय भरतरी बाबा की